क्या आपकी खांसी सूखी है और हरकत से और बढ़ जाती है? क्या आपको ऐसा लगता है कि हर चीज़ से आराम तभी मिलता है जब आप चुपचाप लेटे रहें? तो ब्रोनिया एल्ब आपके लिए सही हो सकती है। यह होम्योपैथिक दवा उन लोगों के लिए है जिन्हें जोड़ों में दर्द, कब्ज, सूखापन और हरकत से बढ़ने वाले लक्षण होते हैं। ऐसे मरीज अक्सर चुप रहना पसंद करते हैं और पानी भी एक बार में बड़े घूंटों में पीते हैं। ब्रोनिया 30 या 200 5 बूंद पानी में दिन में 1 या 2 बार। ऐसी ही और आसान जानकारियों के लिए होम्योसाइन ऑफिशियल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।